दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग। आशा करते हैं कि आप लोग ठीक होंगे। आज का जो है प्रोग्राम बना है राज वाटर पार्क जाने का, तो हम निकले हैं अभी घर से और हमारे ग्रुप का जो लड़का सब है वो यहाँ चौक पे होगा। मैं दिखाता हूँ, सबसे मिलवाता हूँ आपको। बाकी सब ठीक है। उधर गेली एक बार। अरे हाँ, वीडियो स्टार्ट कर दिए हैं तो यहाँ से शुरू कर दिए। ब्लॉग जो है यहीं से स्टार्ट हुआ। यहाँ पे हम लोगों का ग्रुप है, देख सकते हैं 2-3 लोग हैं यहाँ पे फ़िलहाल, और 2-3 लोग जो है वो आने वाले हैं यहाँ पर। ठीक है, तो हम लोग यहाँ से स्टार्ट कर दिए हैं। और अभी जो आप ये वीडियो देख रहे हैं, हम लोग फ़िलहाल टोटो में बैठे हुए हैं, क्योंकि हम लोगों का प्लानिंग था कि एंजॉय करते हुए आराम से जाएंगे। तो गांव का ही टोटो था, तो हम लोग टोटो से निकले। अभी अंदर मेरा बहुत सारा दोस्त है, मैं आपको दिखा देता हूँ। टोटो के अंदर कुछ इस प्रकार से जो है वो एडजस्ट करके बैठे हुए हैं, और क्या बातें कर रहे हैं वो आपको सुनाते हैं। बाकी सब ठीक है। तो अभी हम लोग जो है वो मुरली टोल से यहाँ से ढुल चुके थे, और मेन हाईवे हमारा आगे था। और यहाँ से जो है हम लोगों का सफ़र काफ़ी आराम से गुजरने वाला था, चूँकि हाईवे था। और हम लोग जो पिछले वाले सफ़र में पीछे वाले जो रोड आप देख रहे हैं, जिससे मैं नीचे की तरफ आ रहा हूँ, वो सिंगल रोड था, तो काफ़ी दिक्कत हुई थी। यहाँ पे हम लोग रुके हैं और अभी हम जा रहे हैं ठंडा लाने, और कोको कोला लेते हैं। हमारे बिहार में तो खैर फेमस है। यहाँ से हम कोको कोला लेते हैं और फिर साथ में पीते हैं। फिर हम लोग वहाँ पे कुछ बातें भी करते हैं, वो भी हम सुनाएंगे आपको। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोगों ने जो है वो कोको कोला लिया है, देख सकते हैं। और भाई दुकानदार के पास, चूँकि यहाँ पे फ़ोन पे लेने के लिए वो राज़ी नहीं थे, फिर भी हम लोगों ने थोड़ा सा कन्विंस करके लिया। ठीक है, उसके बाद हम लोग आपस में ठंडा पिए और कुछ बातचीत भी किए, वो आप आगे सुन पाएंगे। ठीक है, और यहाँ से हम लोग चलेंगे तेघरा के लिए। हम आपको सुनाते हैं दोस्तों के बीच क्या वार्तालाप है। चलो आप मारो, तुम लोग ग्लास लो। मारते मारते चलो ना, रुको मत। हाँ तो चलेंगे मारते मारते। वहाँ गर्मी में थोड़ी जाना है। चल रहे ड्राइवर, आ चलो। हाँ बोलो ना, ऐसा वीडियो बनाना है। ये हैं सबके सब रईस, देखिए। ये आगम था, गंगा जी नहाने जा रहे हैं। मुँह से सुपारी निकाल के बोलो। सही बोला, मुँह से सुपारी निकाल के बोल। अब बोल की बोल रही ना, पहले बोलते रहे। पहले बोलते रहा, विमल नहीं खाते रहा। यहाँ पे हम लोगों ने थोड़ा सा जो है फिर से जो कि हमारा मंजिल था राज वाटर पार्क, जो कि हमें देखना था। हमारे का नहीं अभी तेगरा नहीं आया। इसी हाईवे के बिल्कुल स्ट्रेट हमको जाना है। यहाँ से दिखा रहा है अपने टिकट करके। यहाँ से अब हमें तेघरा दिखाया जा रहा है, जो कि 4 किलोमीटर। मैंने इसको स्लो मोशन में आपको दिखाया। 4 अभी आप देख रहे हो, ये हमारा लिखा हुआ आ रहा है, स्वागत है नगर परिषद तेघरा में। और यहाँ से जस्ट 1 किलोमीटर जब हम अगले बढ़ते हैं, 1-2 किलोमीटर, तो हमें जो है वो राज वाटर पार्क दिखाई देने लगता है। ठीक है, जैसे कि आप देख रहे हो, यहाँ हम इस हाईवे से क्रॉस करेंगे और आपको जो दूसरे पार्ट वाला वीडियो दिखाएगा, वहाँ से हम लोगों का जो दोस्त है वो कहते हुए दिखेंगे आपको कि वो रहा राज वाटर पार्क। यहीं से देखना शुरू कर देते हैं लोग। आपको यहाँ से भी देखने को हम लोगों को मिल गया था कि राज वाटर पार्क आ गया। आगे के वीडियो में मैं अपना एक्स्ट्रा वॉइस नहीं डालूँगा, जो भी रियलिटी रहेगा, जो साउंड है, वह मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ। हमारे दोस्तों ने क्या बोले, क्या मस्ती किए, सब आपको दिखेगा इस वीडियो में। ठीक है, तो लास्ट तक बने रहिए और देखते रहिए हमारा ये वीडियो। बाप रे बाप, चले तो बहुत लगा अरे उसाट ले चल, वहाँ ऊपर कहाँ लगा गोड़ लगा कर जाके देखे तब कैसे उसाट
खाली गड़िए लगल इधर चला यहाँ पर जो भी होगा पहला बार होगा। हम तो कहते वहाँ लगा दिखाते अभी फ्रंट से न ले रही बाइक। देख सकते हैं ग्रुप मेरा पूरा टोटो से उतर चुका है फिलहाल। सभी यहाँ पे मौजूद है। अब हम लोग जाएंगे राज वाटर पार्क के अंदर क्योंकि हाँ हम लोग चलते हैं आगे। बहुत ही भीड़ यहाँ पर दोस्तों गर्मी देख सकते हैं यहाँ पे। अरे वहाँ पे चलो ना। ए भाई किधर जा रहे हैं? चश्मा दो उसको नहीं तो लुक खराब हो जाएगा। बैग लेके आया था। बहुत भीड़ है सामने है यहाँ पे भीड़ जो है ना बाप रे बहुत ज़्यादा भीड़ है भाई यहाँ पे। हम लोग जो है इसके अंदर आ चुके हैं। यहाँ पे चेंजिंग रूम देख रहे हैं। अंदर आने के बाद जस्ट साइड में यहाँ पे चेंजिंग रूम है। यहाँ पे वाटरफॉल चल रहा है सभी जगह पे देख सकते हो। वाटर यहाँ पे होगा तो हम लोग अभी आए हुए थे इसका मजा जो है अच्छे से लेंगे। फोन को कवर करने के लिए प्लास्टिक लेना पड़ेगा। फोन कवर के लिए यहाँ पे 100 रुपये देना पड़ता है दोस्तों। यहाँ पे देख रहे हैं इसके लिए भीड़ लगा हुआ है। के बाद यार करीब 2 घंटा तो इधर उधर में बीत जाता है। तो यहाँ पे कपड़ा लिया जाएगा। कपड़ा यहाँ पे दिया जाता है। रिपोर्टिंग यहाँ पे देख रहे हैं हो रहा है। हम लोग भी जो है ब्लॉग रिकॉर्ड कर रहे हैं। मोबाइल कपड़ा लेकर सामान इधर डाल दे अपना मोबाइल कपड़ा सब एगो में ठूस दे। यहाँ पे आप देख रहे हैं काफ़ी लंबा भीड़ है दोस्तों यहाँ पे और काफ़ी बड़ा भी है फिलहाल। यहाँ पे चेंजिंग रूम आप यहाँ पे देख रहे हैं जैसे लिखा हुआ है। इधर लॉकर हम लोग लंबा लाइन में लगे हुए हैं कपड़ों के लिए।